फ्रेंड्स मु जो प्रोडक्ट ऑनलाइन करी से प्रोडक्ट हूँ यहाँ गुड वन मिनी वायरलेस माइक्रोफोन मोबाइल रेकर्डिंग प्लग एंड प्ले ऑडियो माइक्रोफोन यहाँ मत नियरली 700 पड़ा। तो सांग मैंने फाइनाली से फ्लिपकार्ट तरफ ये प्रोडक्ट मोर आसी जाइए या चलते आम ए रिव्यू देवा अनबॉक्सिंग करके रिव्यू करवा जमीक मुझे बर्तमान या खोलुची यार भितर गोटे जरी भितर या पैकिंग कराई आम खोलुचे ए पैकिंगटा से किसी खास ना भाव डबार या पठेबे किंतु ये पैकिंग फैकिंग सेमती कर नॉर्मल पैकिंग आईटा हूँ आमर से प्रोडक्टा जो ब्रांड देखिपे आप वायरलेस माइक्रोफोन ब्रांड फ्रांड तो किसी मेंशन ना मत TF बोली फ्लिपकार्ट लिखाई ये देखो TX से TF भावुँ TX ब्रांड रहा आसी या ओपन करवा बर्तमान वाओ यहाँ हूँ आमर प्रोडक्टा जोटा कि ये आमको दुईटा बोर्ड दिखाई यहाँ हूँ वायरलेस मिकटा जोटा पछपटे मैग्नेटिक टैप दिखाई अटैचमेंट यहाँ हूँ स्विच आउ एबे एटा दुईटा बोर्ड दिखाई दुईटा मिक दिखाई आमको ओके एटा गोटे मिक मैग्नेट लगी दुईटे पुणी यार दिस इज रिसीभर या रिसीभर कहवा यहाँ गोटे हूँ लैपटॉप फैपटॉप कनेक्ट करके आम या कनेक्ट कर ये चार्जर थी मे बी यस ये चार्जर अच्छी चार्जर को देखे दूसरी आपण दिस इज आई गेस टाइप सी चार्जर ही राइट टाइप सी चार्जर दिस इज आ भितर किसी ना ठीक से दिस इज ऑल अबाउट प्रोडक्ट और ये मैनुअल अच्छी केमती कौन कनेक्ट करेंगे केमती कौन हम से सब लिखाई ये दिस इज ऑल अबाउट आवर प्रोडक्ट ओके गाइज मु चलतु या कौन करी ना थे नॉर्मल आमर नॉर्मल कैमरा ये करवा देन आम मिक कनेक्ट करवा देन आम इयरफोन तीन टा जाक जिनिस को आम कनेक्ट करके ट्रायल करवा माने यार केमती कौन साउंड आसी देखा। तो फ्रेंड्स मिक को कनेक्शन करने किसी नहीं आमको आम जो रिसीभरटा अच्छी रिसीभरटा को आम चार्जिंग पोर्ट लगेदेवा लगे सारापर ये जो गोटे आम मिक ट्रे आम नियर बाय आम बैकअप पाखे लगेदेवा आम रेकर्डिंग इजिली स्टार्ट कर। तो बर्तमान आप जो साउंड शुणुंट से वायरलेस TX मिक्र बर्तमान आम कौन करवा बर्तमान आम यही इयरफोन टाक कनेक्ट करके यार साउंड क्वालिटी चेक करवा आम जापर जे तीन मध्य फरक कौन आ कहार साउंड बेसी भल जदि ये मिक्र साउंड बहुत भल आसला देन आम कनक्लूड करवा यार रेटिंग फेटिंग के देवा कौन ना 700 टंका जस्टिफाएबल नट। तो सांग मैंने ये जो आपने साउंड शुणुंट से माइक्रोफोन साउंड तो निहाती कहे मिक्र साउंड क्वालिटी भल था ना इयरफोन क्वालिटी ठीक अच्छे। हेलो सांग मैंने यहाँ हूँ विदाउट मिक और विदाउट इयरफोन रे आमर जो मोबाइल कैमेरार मोबाइल जो रेकर्डर थाए सही मिक रेकर्डर आम कनेक्शन कर। तो सांग मैंने आम यही मिक्र आ इयरफोन मोबाइल कैमेरार साउंड क्वालिटी चेक कर सारा पर आम यही कनक्लूजन पाइलु जे मिक्र साउंड क्वालिटी भी ठीक ठाक अच्छी मैंने से अधिक ना भी जस्टिफाएबल रेंज तार अच्छी नॉइज कैंसलेशन फीचर रोचे यार ठीक अच्छे आउ ये जो मोबाइल कैमेरार साउंड से भल अच्छे कि नॉइज कैंसलेशन से ना इयरफोन टा एज ए लो क्वालिटी इयरफोन 500 अराउंड मत पड़ा दैट्स व्हाई से मत जस्टिफाएबल लगुनि किंतु ये जो मिक्र साउंड निहाती भाव ठीक ठाक लगुच भल आसो ये आम भिडियो कले मिक्रे ही करवा मो रेटिंग या अराउंड 4 देवी 5 ରୁ 4 अराउंड मुझे देवी आपको केमती लगुच आप निहाती आमर कमेंट सेक्शन में जनइबे। रही नमस्कार।